जंगल में सर्दियों का मौसम आ गई थी, इसलिए सभी पक्षी अब ज्यादातर घरों में ही रहा करती थी। दोस्तों, इस बार सर्दियाँ कुछ जल्दी आ गई और इस सर्दी में तो हम बाहर खेलने भी नहीं जा सकते। तुम्हें पता है टुनी, मेरी नानी माँ कहती है कि सर्दियों में भूत और चुड़ैल घूमा करते हैं और वह पक्षियों के बच्चों को अपना शिकार बनाते हैं। तुमने देखा है कभी भूत को? असल में भूत होते ही नहीं हैं। यह तो बड़े चिड़िया हम बच्चों को डराने के लिए कहते हैं। नहीं कालू भैया, भूत होते हैं और मेरे चचेरे भाई चीलू ने उन्हें बुलाने का तरीका भी बताया है। ठीक है, फिर बुलाओ भूत को, मैं भी तो देखूं भूत कैसा होता है। टुनी भूत बुलाने के लिए आईने के पास जाती है और वहां आईने के सामने मोमबत्ती जलाकर ब्लडी मैरी को आवाज देती है। ब्लडी मैरी, ब्लडी मैरी। टूनी की आवाज देने पर कोई प्रतिक्रिया नहीं होती है और टूनी फिर से आवाज देने लगती है, ब्लडी मैरी, ब्लडी मैरी। फिर तेज हवा चलती है और मोमबत्ती बुझ जाती है, लेकिन ब्लडी मैरी का भूत नहीं आती है। लगता है चीलू ने मुझसे झूठ कहा था। ब्लडी मैरी का भूत तो आया ही नहीं। फिर टूनी अपने दोस्तों के पास आती है। टूनी को देखकर कालू कौवा कहता है, क्या हुआ टुनी? आ गई तुम्हारी भूत? हाँ हाँ हाँ। शायद आप सही कह रहे हो कालू भैया, ये भूत होते ही नहीं, ये सब बेकार की बात है। हाँ, मैं तो पहले ही कह रहा था भूत जैसे चीज होते ही नहीं है। अरे तुम दोनों क्या लगा रखे हो भूत भूत? चलो सोने का वक्त हो गया है। तीनों पक्षी सोने चले जाते हैं। रात में अचानक जब गौरी की आंख खुलती है तो वह देखती है कि टूनी दीवारों पर चल रही है और दीवारों से चलते चलते छत पर चलने लगती है। गौरी चिड़िया कालू कौवा को उठाती है। कालू भैया उठो, ये देखो टूनी को क्या हो रहा है। फिर दोनों मिलकर टूनी को आवाज देती है, टूनी ओ टूनी, क्या हुआ तुम्हें? यह क्या हो रहा है तुमको? लेकिन टूनी कोई जवाब नहीं देती है। फिर गौरी और कालू मिलकर टूनी को एक पेड़ से बांध देते हैं और जंगल के योगी बाबा को बुला कर लाते हैं। कौन है तू दुष्ट आत्मा, और तू इस बच्चे की शरीर में क्यों आई? मैं ब्लडी मैरी का भूत हूँ और इसी ने मुझे बुलाया है। अब मैं इसके शरीर में रहूंगी। नहीं, तुझे इस बच्ची की शरीर को छोड़कर जाना होगा, नहीं तो मैं तुझे अपनी मंत्रों की शक्ति से तुझे जलाकर भस्म कर दूंगा। नहीं, मैं इतनी आसानी से नहीं जाने वाली। किसी में इतनी शक्ति नहीं कि मुझे इस चिड़िया के शरीर से कोई अलग कर सके। हाँ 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 हाँ। हे दुष्ट आत्मा, तुम्हें मेरी शक्तियों का कोई अंदाजा नहीं है। मैं अच्छे से कह रहा हूँ, तुम इस बच्चे के शरीर से चले जाओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा। हाँ हाँ हाँ, तुम मुझे रोकोगे? मुझे रोक सकते हो तो रोक लो, मैं कहीं नहीं जाने वाली। योगी बाबा पवित्र जल लेकर कुछ मंत्र उच्चारण करते हैं और पवित्र जल को ब्लडी मैरी के ऊपर रखते हैं, जिससे ब्लडी मैरी का भूत टूनी चिड़िया के शरीर से निकलकर गायब हो जाती है और टूनी चिड़िया पहले जैसे ठीक हो जाती है। तो यह थी आज की कहानी। क्या आपको पता है ब्लडी मैरी का भूत किसने बुलाया था? अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और ऐसे ही कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।